आई रिक्वेस्ट एवरीवन प्लीज टर्न ऑन योर कैमरा। सो वी आर गोइंग टू कंडक्ट वन मोर पीपीटी टुडे, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू फ्लैश द पिक्चर फॉर अराउंड 30 सेकंड्स। आफ्टर दैट यू विल गेट 5 मोर मिनट्स टू राइट योर स्टोरी, 1 मिनट फॉर बॉक्स मार्किंग एंड 4 मिनट्स फॉर स्टोरी राइटिंग। यस प्रज्वल, यू हैव एनी डाउट? नो सर, कंटिन्यू। ओके, सो आफ्टर 5 मिनट्स ऑफ राइटिंग, देन यू हैव टू सेंड योर स्टोरीज इन द व्हाट्सएप ग्रुप और व्हाट्सएप थ्रू विच यू आर कनेक्टेड विद मी, and write your name on the top of your sheet, and then I will give you 5 more minutes to prepare for your individual narration, and then meanwhile I will allot you chest numbers, then we will conduct the individual narration in a sequential manner from chest number 1 to last chest number. After the individual narration of last chest number, you directly have to jump to the GD part and you have to come up with a common group story, and finally you have to nominate one person to give the common group story. Okay, and then we will discuss the individual feedback and conclude our session. Any doubts, anyone? Okay, so let me share my screen. Sudhanshu, be ready with pen and paper. My screen is visible to all? Yes, sir. Screen is visible? Yes, sir. Okay, so here is your picture. Okay, time up everyone. Start writing. You have 5 more minutes to complete your story. A few moments later. Okay, time up everyone. Stop writing. Send your stories in the group. And you have 5 more minutes to prepare for your individual narration. And your time starts now. A few moments later. Okay, time up everyone. I request everyone please turn on your camera. So, I have allotted you chest numbers. Chest number 1 is Prajwal, 2 Shivraj, 3 Bhupesh, 4 Ajay, 5 Prithviraj, 6 Priyanshu, 7 Aditya, 8 Sudhanshu, 9 Rahul. Okay, so if you have any doubt regarding your chest numbers, you can refer to the chat box. Okay, so chest number 1, first of all, we are going to conduct the individual narration in a sequential manner. Chest number 1, you are ready with your individual narration? Yes, sir. Okay, and you have to directly jump into the GD once individual narration of the last chest number is completed. Okay, chest number 1, you can start with your individual narration. So, gentlemen, in this picture, I perceive two characters, both male, with positive age of 25 to 30 and 15 to 20, and the action of the story is joining academy. Raghu is studying 12th standard in Ayodhya district of Uttar Pradesh in a private school. He gave the NDA written examination and cleared it, and thereafter he appeared for the SSB interview, cleared that too, and got medically fit as well. He came back and he started continuing his education. One day, when he came back from the school, a postman came and gave him a letter. It was Raghu's joining letter. So, he went extremely happy. He showed it to his family and friends, and thereafter he further sent it to his relatives too with a great enthusiasm. Further, in that enthusiasm, he made all the arrangements to join the academy. He went for shooting as well. Further, after his class took result, he joined the academy with a lot of enthusiasm. Friends, in this picture, I perceive two male characters, more positive. Age is 18 to 30. Excel of my story is to aware the parents and student about cyber threats. Rajat was 29 years old, a cyber expert in Jaipur. He came to know about the increasement in the cyber threat in the locality. So to aware the people and their parents about the cyber threat, he went home to home and gave the detail of cyber webinar which was going to held in the nearby locality by him. He gave them details and requested him to join the cyber webinar. There he told them about how they can save their accounts from the cyber threats and how they can complain about the cyber crime if they are victim of the cyber crimes. He aware if someone is asking them password, they should ask his detail first and then give him passwords and OTPs. Due to this, there was a less number of cyber threats, and due to this, people were aware. Thank you. Next. Bhupesh, you are not audible. Mera hi net kharab hai ki Bhupesh ka net kharab hai? Sir, Bhupesh. Main Bhupesh ka. Sir, Bhupesh ka. Bhupesh, your voice is not audible. ठीक है, एक काम करते हैं, भूपेश का लास्ट में इंडिविजुअल नेशन लेंगे. भूपेश, यू आर नॉट ऑडिबल. ठीक है, भूपेश के बाद अजय. सर, आप कर रहे हैं क्या? सुधांशु भाई. सर, मैं कर देता हूँ सर. क्यों भाई, सीक्वेंस से चलो ना. अजय, स्टार्ट. Good morning, friends. I perceive two characters. One man, A35, more positive. Another male, age 18,
more positive, respectively. Action of my story is getting a letter of arrival of guest from village. And my story goes like this. Living in Sapno Ka Shahar, Mumbai, Vidur was working as IT profession. Or Vidur was studying the first year of BA philosophy. On the weekends, we received a letter of arrival of the guest from village. Later, he discussed the idea with the younger brother because parents have gone out for 10 days. In this way, he has gone to the market for bringing these snacks as a cold drinks. In meal time, his younger brother has seen the bed sheets also clean the floor. After that, they have both organized their home well and received the guests happily. The next day, they have organized a Mumbai Darshan with them. In this way, they have spent good time with the guests happily. Thank you, friends. Good morning, gentlemen. From the given picture, I have perceived two male characters between the age group of 17 to 50. All are in Boshni mode, and the action of my story is preparing for NDA. So Rahul, 17 years old, who is the class 12th appearing students, appeared in NDA returns and got through. After that, he gets a call letter from his SSB center regarding his SSB interviews. On getting the call letter, he got through every instructions very carefully and also started preparing for his SSB. Also, he booked all the necessary things such as train tickets as well as hotels. After that, he went to the SSB center and appeared all the tests very boldly and confidently. He got through his SSB and also cleared the medicals. After that, 3 years of training and hard work and made him a successful officer, and he was proudly serving his motherland with courage and pride. Thank you. Gentlemen, in this picture, I perceive two characters, both male from the age group between 22 to 27, both are in positive mood. The action of my story is attending job interview. Current 22 years old, was a graduate student from Keat University. After having graduation, he had applied for a job in a TCS company and has given his resume through online sources. Thereafter, one day he was at home and he got the mail through the postman, and he was very happy to know that his resume has been approved, and he thanked his mother and informed about this to the friends. Thereafter, he was prepared well for the interview. He attended the interview at time, given time in the instructions. Thereafter, interviewed in a very well uniform, and also he gave the answer to the technical and non-technical questions, and also gave about instructions about skills and communication skills. Thereafter, getting to know that he was got recommended for the interview, and also he was very thankful. Thereafter joining the company, he was very thankful to next to the parents and friends. Thank you. Aditya. Good morning, gentlemen. From the given picture, I have perceived two male characters, age between 18 to 35 years old, and both in the positive mood. The action of my story is receiving a call letter for interview. Shyam, 18, was a class 12th student of Saraswati Vidya Mandir, Ranchi. He recently appeared in NDA written examination and qualified it. So one day, he received a call-up letter for interview from postman. So further interview, he contacted his seniors, teachers, and also surfed the internet about the adequate details. Based upon his findings, he also made a plan and a routine to add it to daily life. He also added physical exercise and verbal communication in his daily routine to improve his personality. He then took a mock interview to one of his friends and gained some confidence. After 1 month of regular practice, he was quite confident and bold enough to take part in the interview. He sought blessings from his father, his parents, and then went for interview and qualified it very happily. Thank you. Hello everyone. From the picture, I have perceived two characters of different age group in a positive mood. The central character of my story is Vikram, and the action of my story is joining OTA. Vikram is 22, from Haryana, was a graduate. After completion of his graduation, he decided to prepare for the CDS exam. So he took coaching for his first attempt, but didn't able to get it through the written part. For his second attempt, he started preparation at home and prepared for SSB simultaneously. So he took online guidance and also took help of his friends, mentors and teachers. And by rigorous and consistent effort, he able to get it through in his second attempt. And also he get it through his SSB, and he got a call letter for his OTA, and he started preparing for the OTA. He started preparing on his fitness and also a proper diet, follow a proper diet, and he joined OTA. And thank you. Rahul. Good morning, gentlemen. In the game picture, I perceive two characters, all are men between the age group of 18 to 35 years and all are in positive mood. The main action of my story is qualifying physics Olympiad, and the main character of my story is Raghav. Raghav, 18, is a plus 12 student of Banpur University High School, Chittoranjan. He was fond of giving physics Olympiad. As he was a skill captain and was a sincere student, he qualified stage 1. After coming from the school, one day when coming from the school, he got a post of congratulation and also for the date, and he knew of the stage 2. He prepared for his physics Olympiad again by having proper mock test and from online teachers. He finally gave the examination and qualified in it, and qualified it, and was very happy. Thank you.
Gentlemen, from the given picture, we can easily see that भूपेंद्र जोगी सॉरी सॉरी यार पृथ्वीराज को खिला रहा था अब मैं समझ गया शगुन पृथ्वीराज के लिए क्यों बोलता है ठीक है ना पृथ्वीराज प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए तेरे को नहीं सुनाई दिया था कि भूपेश ने नरेशन नहीं दिया अरे भैया मैं पीछे रह गया था सुना नहीं शायद मैंने उस टाइम सॉरी भैया प्रेजेंस ऑफ माइंड तेरा होना चाहिए जीडी में यहां पे क्या कर रहा है क्या कर रहा है कितने में स्प्लिट किया है तुझे नहीं पता नहीं चिल्ला रहा फिर भी नहीं सुन रहा है हां संजय बोल अजय चल जीडी को चेंज कर देगा कुछ बीच में ये आप मेरा पिक्चर शेयर कर दीजिए ना पर्सनली यार एक रुको पिक्चर शेयर करता हूँ ओके भूपेश यू कैन स्टार्ट ओके सो गुड मॉर्निंग जेंटलमैन इन दिस पिक्चर आई परसीव टू कैरेक्टर्स द एज ग्रुप इज 20 to 22 एंड 30 to 35 द मूड ऑफ माय स्टोरी इज पॉजिटिव एंड द एक्शन ऑफ माय स्टोरी इज प्रिपेयरिंग फॉर एसएसबी राहुल अ 21-year-old यंग मैन preparing for his CDS exam, got his SSB call letter. Later, he started on his work. After which, he took tips from his teachers and also worked on his communication skills. Later, he also did mirror talks and became confident about his communication skills. Later, he made a plan and also made a disciplined schedule of his life. Later, he started working on his physical fitness and also worked on his sports. Later on, he did GD and also talked to many recommended candidates. After which, he was very confident and he gave the SSB confidently. Later, he was selected for SSB and he cleared the exam. Later, he got his call letter. So, gentlemen, as we are clearly all of us come to a common conclusion that is I think Prajwal has some point, let him speak. Prajwal have one point. Prajwal, nobody is audible. Let me split your group into half so that we can have a. Sir, अभी उनका narration नहीं हुआ, संजय का narration नहीं हुआ. वही भैया story कहाँ लिखी होगी? ठीक है ना? भैया देता हूँ भैया. भैया ready story भैया. ये story ready है. देता हूँ narration. जीडी के बाद कौन narration देता है भाई? भाई शांत हो जाओ मैं कहना भाई शांत हो जाओ. जीडी start कहाँ होगा भैया? ये तो fish market था. जीडी नहीं fish market होता भाई. भाई जीडी fish market होता है. रक्षाबंधन फ्रॉम द सिस्टर बाय पोस्टमैन एंड माय स्टोरी गोस लाइक इन दिस वे रमेश वाज वर्किंग एज आईटी इंजीनियर इन द मल्टीनेशनल कंपनी एट मुंबई Before the one day of Raksha Bandhan, as her sister Ashia sent the one letter, also the Raki to him. So he received the Raki from the postman and when he opened, he was very excited. He also video called his sister studying at Delhi and also thanked her. As he was very excited because he has received surprisingly and also he has shared this news with the father and mother as well. Then he also gifted the return gift, the one sari and also the few rupees he also booked it very well. In this way, they have celebrated the Raksha Bandhan this year very well. Thank you.
Okay, so gentlemen, as most of us are संजय एम ऑडिबल हाँ भैया संजय देखो तुम्हारा चेस्ट नंबर 10 है एंड लाइक नोबडी इज ऑडिबल सो वी आर गोइंग टू स्प्लिट योर ग्रुप इनटू हाफ ठीक है सो फर्स्ट ग्रुप इज फ्रॉम चेस्ट नंबर 1 to 5 प्रज्वल शिवराज भूपेश अजय एंड पृथ्वीराज टर्न ऑन योर कैमरा रेस्ट ऑफ यू कैन टर्न ऑफ योर कैमरा ओके सर 1 to 6 1 to 5 ओके एंड ग्रुप नंबर 1 स्टार्ट योर डिस्कशन Gentlemen, as from the given And so that he can also get some questions and also he prepared with the recommended candidates and group discussions with them. Friends, after receiving the letter over here, he has also informed the family members and parents over there. Stop discussion, everyone. ठीक है. So now group number 2 from chest number 6 to 10. Gentlemen, bring the picture. Yes, yes, start. Gentlemen, we can go with the team of the senior all directors and interview really the character is wearing a half pant, so we can make him the LCC candidate and we can say that our main character is receiving his certificates. We is interviewing. We should also join the team of the After he can join the NDA as well. Gentlemen, he first of all, he also tell him that he qualified for British Columbia or something. He qualified for stage 2, so he got a contract. Personally and also go went to the gym to keep him healthy and also work upon his personality and also get that theme and also he got all skills of communication and prepared very well also he found very good online guidance and help online
Thank you, Priyanshu. Friends, we know that the CEO is there of the NCC group, we can say. So we can see our main character is also taking help from the colonel of the NCC regiment from the school as well. Let us speak one by one. We are missing some valuable points or some questions. Stop discussion. हो गया. कौन बोल रहा था आज बहुत मजा आएगा, ज्यादा लोग हैं. पृथ्वीराज मजा आया. अरे भैया बहुत मजा आया, ऐसे ही तो होगा रियल में, रियल लाइफ मजा. ये तू गलत मजे ले रहा है, मुझे लग रहा है यही मजा तू उन एनडी वालों को देगा जिनके साथ तू जाएगा. यार प्रेशर के ग्रुप में होगा ये. ठीक है, नाउ नॉमिनेट वन पर्सन टू गिव द कॉमन ग्रुप स्टोरी. I think gentlemen, Sanjay has given very good discussion. First of all, thank you group for nominating me. So sir, we have discussed that there are two number of characters aging around 21 and 55 years in a mood positive. And the action of our story is that receiving a letter from the SSB center and also starting the preparation of the SSB. And story goes like in this way. As Ramesh was has been recently graduated, also the student of the NCC. So he has applied for the NCC special entry. And on one day morning, he received the SSB call-up letter and also he was very excited. He then talked to his friends and also to the mates of the cadets in the NCC regiment and also started the preparation very well. He used the online mediums, worked upon the skills of communication and also maintained the fitness very well. And at last, he also brushed up his current affairs and also talked to his CEO of the NCC regiment and he was getting the good idea. At last, he prepared and also booked the tickets on the IRCTC website and also arranged the accommodation. Later at the SSB, he has performed very well and also he was able to make it very well. Thank you, sir. Okay. My screen is visible. No, sir. Now my screen is visible to all. Yes, sir. तो सबसे पहले बॉक्स मार्किंग देख लेते हैं. बॉक्स मार्किंग लाइक अब तो मुझे उम्मीद है कि सबकी बॉक्स मार्किंग ठीक ही होगी. ठीक है ना, तो बॉक्स मार्किंग देख लेते हैं. यहाँ पर एक कैरेक्टर है, ठीक है, वो पोस्टमैन लग रहा है. ठीक है, उसकी एज मान लो मेल 44 पॉजिटिव. एंड यहाँ पर एक मेल कैरेक्टर है, मेल 17 पॉजिटिव. तुम लोगों ने एनडी वाली स्टोरी बनाई थी इसलिए फिर मैं उसको एनडी वाला कैंडिडेट ही मान रहा हूँ. ठीक है, एनडी वाला स्प्रिंट मान रहा हूँ. एंड दिस इज हाउ यू हैव टू मार्क द बॉक्स. अगर हमें बॉक्स मार्किंग करनी होगी तो कैसे करेंगे, मेल 44 पॉजिटिव, एक मेल यहाँ पर रहेगा, मेल 17 पॉजिटिव, और इसको इन सर्कल कर दो. बॉक्स मार्किंग में किसी को डाउट? एनीवन? नो सर. माय स्क्रीन इज विजिबल अगेन? यस सर. ठीक है.
ठीक है, सबसे पहले ये शिवराज के है ना पिक्चर? हाँ भैया। ठीक है शिवराज, शिवराज तुम्हारा इंडिविजुअल रिलेशन में पॉजेस आ रहे हैं इस बार, तो तुम तेज भी नहीं बोल रहे थे मुझे लग रहा है। ठीक है थोड़ा सा पॉजेस को कंट्रोल करो, ठीक है फ्लो में आना चाहिए, ऐसा लगना चाहिए कि तुम लाइक फ्लो में हो, फ्लुएंसी तुम्हारी अच्छी खासी है। ठीक है ताकि तुम अंदर जाके इंटरव्यू में लेक्चर में जीडी में बोल सकोगे, ये प्रूव करना है तुम्हें अपने आप को। ठीक है ना, तो लाइक इंडिविजुअल रिलेशन में फ्लो आना चाहिए है ना, और पॉज मत लो, अनइंटेंशनल पॉज मत लो, इंटेंशनल पॉजेस होने चाहिए, वॉइस मॉड्यूलेशन कर सकते हो इंटेंशनल पॉजेस के साथ। ठीक है लेकिन ऐसा नहीं लगना चाहिए घबराने के बाद मतलब गलती से हो रहा है, ठीक है ना। एंड यू मेड स्टोरी रिलेटेड टू अवेयर साइबर थ्रेट, ठीक है तुमने पिक्चर को करेक्टली परसीव ही नहीं कर पाया। वो कुछ डिलीवर कर रहा है और एक लाइक 17-18 ईयर्स ऑफ ऑल वो स्टूडेंट है वो कुछ रिसीव कर रहा है। ठीक है ना शिवराज, परसेप्शन में काम करो, ऑब्जर्व द पिक्चर केयरफुली, पिक्चर को अलग अलग एंगल से देखना शुरू करो, पहले पास से देखो फिर दूर से देखो कि पिक्चर कैसी लग रही है, दूसरे एंगल से देखो ताकि तुम्हारे को समझ आए कि भाई ये पिक्चर में हो क्या रहा है, परसेप्शन गलत नहीं होना चाहिए। Yes, एक बार तो टैट में तुम कुछ लाइक स्टोरी थोड़ी सी डिफरेंट ना सकते हो जो पिक्चर दी है, लेकिन परसेप्शन पीपीडीटी में तो भाई तुम्हें एग्जैक्ट वही परसेप्शन दिखाना है। ठीक है जो जो स्टिमुलस दिया हुआ है, जो पिक्चर दी हुई है उसको जस्टिफाई करना पड़ेगा प्रॉपर्ली। ठीक है तुमने यहाँ पर उसको बता दिया कि वो अवेयर कर रहा था साइबर थ्रेट के लिए, ठीक है ना उस पर काम करो और अवेयरनेस वाली स्टोरी मत बनाओ। ठीक है यहाँ पर सीधा बोल देते कि ही ऑर्गेनाइज द सेमिनार in his college like regarding the cyber threat awareness and the cyber security and all, so wo seminar organize karta hai and he like visited like places or hostels of hostels of the college and like door to door room to room, okay and he invited everyone so that they can attend the seminar and like become aware about the situation, okay na Shivraj? मैंने ऐसे लिखा कि वो होम टू होम गया, बच्चों को पेरेंट्स को अवेयर किया और उनको साइबर वेयर वेबिनार के लिए बात समझ गया, लेकिन वो लाइक आज अच्छे नहीं थे मेरी समझ में, ठीक है ना, मतलब वो तुम जो पोस्ट ऑफिस वाला पोस्टमैन था ना उसको तुमने हीरो बना दिया, ठीक है वो पोस्टमैन को उसको पोस्ट ऑफिस वाला भी नहीं बनाया, पोस्टमैन भी नहीं बनाया, ठीक है ना शिवराज? ठीक है सर एसएसबी भी बना सकते हैं क्या? एसएसबी प्रिपरेशन दे रहे हैं सीडीएसबी प्रिपरेशन के, बताऊंगा बताऊंगा, ठीक है ना। ठीक है तुम्हारी अगर बॉक्स मार्किंग देखे, बॉक्स मार्किंग ठीक है, तुमने लाइक मेल पॉजिटिव 29 इयर्स रखा है, अवेयर दी स्टूडेंट्स एंड दी पेरेंट्स अबाउट दी साइबर थ्रेट्स, ठीक है इसमें कुछ सेमिनार ऑर्गेनाइज कराओ, तुमने सेमिनार और वैसा कुछ तो बताया ही नहीं, क्या वो डोर टू डोर हर एक बंदे को इंडिविजुअली बताएगा? ओके तुमने वेबिनार ऑर्गेनाइज कराया, ठीक है डिटेल ऑफ दी वेबिनार है ना, एंड वेयर इज योर पिक्चर, ठीक है टू अवेयर विलेजर एंड पेरेंट्स इन दी लोकेलिटी, ठीक है कहाँ पर तुमने बताया कि वो लाइक होम हर एक बंदे के घर पे जाता है? लोकेलिटी का भी, वेंट टू होम टू होम एंड गिव द डिटेल्स ऑफ द साइबर वेबिनार इन जयपुर इन व्हिच ही वाज अवेयरिंग, ठीक है तुमने पिक्चर तो जस्टिफाई कर दी, लेकिन पिक्चर जस्टिफाई कर दी लेकिन परसेप्शन तुम्हारा गलत था ना, ठीक है तो उस पे परसेप्शन पे काम करना, पिक्चर को ऑब्जर्व करो केयरफुली, क्योंकि अगर तुम्हारा ऑब्जर्वेशन ही गलत हो गया तो खेल खत्म है, ठीक है ना। और शिवराज तुम्हारा जीडी पार्टिसिपेशन मुझे तो पता ही नहीं चला, और वैसे भी तुम्हारे साथ इस बार आज खतरनाक लोग थे, ठीक है और आई अंडरस्टैंड कि वो खा जाएंगे, ठीक है लेकिन ऐसा नहीं करना, रियल एसएसबी में खाने मत दो, ठीक है या तो देखो या तो इनिशिएट करो वहां तुम चमक सकते हो, या मॉडरेट करो जब केओस मच गया, ओके जेंटलमैन नोबडी इज ऑडिबल लेट्स स्पीक वन बाय वन, लेट्स गिव चांस टू कस्टमर सो एंड सो टू स्पीक, है ना कुछ भी करो, या तो फिर समराइज कर दो जो पॉइंट वहां पे भी नहीं चुकोते हो, दस भैया मॉडरेट करते हैं, मॉडरेट लेट स्पीक वन बाय वन, कोई नहीं सुनता सारे अपने राम में, कोई नहीं सुनेगा लेकिन तुम्हें तो कर्म करना है ना, ठीक है तुम भी कंट्रीब्यूट थोड़ी कर सकते हो केओस में, ठीक है तुम बोल रहे हो यार कोई नहीं सुनता, उस अच्छा मैं अपना पॉइंट बोल देता हूँ, ठीक है ना। अब मेरी आवाज इतनी अलग नहीं है लोगों से कि अलग नहीं, तो अलग करो चिल्लाओ, ठीक है ओके जेंटलमैन नोबडी इज ऑडिबल, वो सोचेंगे भाई क्या हो गया इस पागल इंसान को, ठीक है ना वो समझ रहे जो भी सोचना है सोच लेने दो, ठीक है लेकिन बीच में तुम्हें अगर अटेंशन ग्रैब करनी है तो फिर उछलना पड़ेगा तुम्हें, ओके जेंटलमैन नोबडी इज ऑडिबल लेट्स स्पीक वन बाय वन, तेज कर दो आवाज कि बोले भाई इसको क्या हो गया, ठीक है देखो भीड़ जहां जा रही होगी ना, भीड़ क्या है एक पर्टिकुलर टोन पे बात कर रही होगी और उस टोन पे सबकी आवाज खत्म हो जाएगी, तुम्हें क्या करना है उस टोन से ऊपर जाना है, ठीक है साम दाम दंड भेद सब लगा दो, लेकिन तुम्हारा अटेंशन ग्रैब होना चाहिए, अपनी प्रेजेंट वहां पे प्रेजेंस लगानी है तुम्हें, ठीक है कि भाई मैं आया हूं यहां पे जीडी करने, ठीक है मेरी बात नहीं सुनोगे तो फिर मैं बताता हूं, ठीक है लड़कियों की आवाज में बोल देना,
मैं वो लड़कों की आवाज में तो बोल नहीं पा रहा जोर से, ठीक है ना, तो उसको एक और टास्क दे दे, ठीक है। शिवराज जीडी पे काम करो, मजा नहीं आएगा ऐसे। ठीक है, ये किसकी स्टोरी है? सुधांशु जी भैया। सुधांशु योर स्टोरी न्यू जनरेशन वाज गुड, यू स्पोक फॉर अराउंड 59 सेकंड्स, ठीक है, एंड योर स्टोरी वाज रिलेटेड टू जॉइनिंग ओटीए, है ना। अब देखो तुम्हारी, देखो सबसे पहले बॉक्स मार्किंग देखते हैं। बॉक्स मार्किंग पॉजिटिव मूड तुमने ऊपर रखा है, मेल नीचे, ठीक है, वो अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस गिवन बाय द जीटीओ के हिसाब से कर देना, ठीक है। अब ये देखो दूसरे कैरेक्टर को तुमने मूड ही नहीं बताया। ओ सर छूट गया, नहीं नहीं मत करो भाई, ऐसा मत करो, ठीक है ना। अगर उसने वैसे तो शीट देखते नहीं है वो लोग, लेकिन अगर देख ली ना तो फिर मजा नहीं आएगा उसको, बोलेगा भाई ये तो मिस कर गया, मूड ही नहीं बताया इसने, अटेंशन टू डिटेल का मार्क्स काट लेगा, ठीक है ना, प्रेजेंस ऑफ माइंड का मार्क्स काट लेगा। तुम्हारी स्टोरी थी ज्वाइनिंग ओटीए। अब तुम्हारी स्टोरी में एक प्रॉब्लम थी, तुमने देखा ही गॉट द कॉल लेटर फॉर द ओटीए एंड जॉइंड एज वेल। अब ये देखो तुम्हारा जो पिक्चर है वो कौन सी लाइन में आ रहा है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, भाई 10th लाइन में तुम्हारी पिक्चर आ रही है, समझ आ रहा है? तब तक तुम्हें लगता है कि तुम्हें कोई सुनेगा, कहीं क्या होता 30 सेकंड्स पे नेक्स्ट बोल दे, 40 सेकंड्स पे नेक्स्ट बोल दे, 50 सेकंड्स पे नेक्स्ट बोल दे, है ना। तुमने तो इसका जो तुम्हारी पिक्चर है ना वो तुम्हारी एज सून एज पॉसिबल आनी चाहिए, विद इन 30 सेकंड्स, ठीक है। पहली 3 से 4 लाइन में आपकी स्टोरी वो पिक्चर आ जानी चाहिए, स्टिमुलस जस्टिफाई हो जाना चाहिए, ठीक है ना सुधांशु? ओके सर, ठीक है, गॉट इट, उस पे काम करो। इसके अलावा देखो मेजॉरिटी ऑफ यू लाइक तुम लोगों के दिमाग में एक ही चीज आई होगी कि यार हम लोग एसएसबी एस्पिरेंट है, ठीक है, आईएमए पे बना देते हैं, ओटीए पे बना देते हैं और एनडीए पे बना देते हैं, ठीक है, सबके दिमाग में यही चल रहा था, ठीक है। अब तुम्हें देखो सबसे बेसिक, अगर तुम्हें देखो 10 लोग हैं, 10 लोगों में से 8 लोग ओटीए एनडीए और आईएमए पे बना रहे हैं और 2 लोग अलग बना रहे हैं, तो मेरा अटेंशन किस पे ज्यादा जाएगा ये बताओ? दो लोग पे जाएगा, जो अलग लाइक दो लोग पे स्टोरीज नहीं बना रहे। देखो सबको पता है भाई एनडीए कैसे ज्वाइन करना है, ठीक है, ओटीए कैसे ज्वाइन करना है, आईएमए कैसे ज्वाइन करना है, लेकिन सब थोड़ी कर पाते हैं, ठीक है। और उसके बाद उस पे देखो कुछ ऐसा नया स्टोरी बनाओ कि लगे कि यार ये बंदा देखो न्यूट्रल पिक्चर है, इसमें कुछ भी हो सकता था, ठीक है। एनडीए ज्वाइनिंग एनडीए सबके दिमाग में यही आता है, सबसे ज्यादा ब्लैंक स्टोरी मुझे लगता है एनडीए के कैंडिडेट्स ज्वाइनिंग एनडीए लिखते होंगे, पर स्टार्टिंग प्रिपरेशन फॉर एसएसबी लाइक मिरर प्रैक्टिस कम्युनिकेशन स्किल्स रिकमेंडेड कैंडिडेट्स यूट्यूब टू गाइडेंस फ्रॉम हिज एनसीसी कर्नल साहब, ऐसे करके, ठीक है, एंड विद कॉन्फिडेंटली ही अपीयर्ड इन एसएसबी एंड क्लियर्ड एसएसबी विद कलर मार्क्स फ्लाइंग कलर्स एंड देन मेडिकली फिट। इतना आसान थोड़ी होता है भाई, एसएसबी क्लियर हो जा रही है, मेडिकली फिट हो जा रहा है, मेरिट इन भी हो जा रहा है, और फिर पृथ्वीराज बोल रहा है कि फिर वो ऑफिसर भी बन जाता है, 3 साल की एनडीए की ट्रेनिंग, 1 साल की आईएमए की ट्रेनिंग, 4 साल, और जो 4 साल की ट्रेनिंग उसके बाद तुमने स्टोरी में ऑफिसर भी बना दिया। सर वही मुझे लगा था, लाइक एक बात मुझे पूछनी थी, ये जो स्टोरी मैंने सबकी सुनी, सबने स्टोरी बनाई है कि फ्यूचर में क्या हो रहा है, बहुत ज्यादा सबकी स्टोरी इस पर अलाइन नहीं कर रही है कि अभी प्रेजेंट में उसने क्या करा लेटर पाने के बाद, या फिर लेटर पाते टाइम स्टोरी होनी चाहिए, वही तुम्हारी स्टोरी होनी चाहिए। ये मत बताओ कि वो 4 साल बाद हाँ ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी बना देगा, पृथ्वीराज बोलेगा आफ्टर 35 years ऑफ रिगुलर सर्विसेज ही बिकेम द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, दैट्स इट, आई विल सैल्यूट मार देंगे तुमको आके, ठीक है ना, ठीक है। देखो सुधांशु, ठीक है ना, देखो तुम्हारे पास सबसे पहली तो पिक्चर तुम्हारी शुरुआत में आनी चाहिए, फर्स्ट 3 to 4 लाइंस में आना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा थोड़ी सी यूनिक आइडियाज पे काम करो, तुम बीटेक बैकग्राउंड से हो, तुम्हारे पास मल्टीपल आइडियाज होंगे कि आपने किस चीज के रिगार्डिंग वो लेटर रिसीव किया, वो कुछ भी हो सकता है, कंपनी के रिगार्डिंग भी हो सकता है सर, कुछ भी हो सकता है, मजा कुछ बढ़िया से बनाओ, क्योंकि ज्वाइनिंग ओटीए आईएमए वाला फ्रेशर के लिए ठीक है, ठीक है ना। वैसे तुम भी फ्रेशर ही हो ना? नो, कितनी कॉन्फ्रेंस है? बाकी कोई कंट्रीब्यूशन वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन नहीं था जीडी में सर, बदली सुनाई नहीं दिया होता होगा, कल भी मैंने दिया था कंट्रीब्यूशन अपनी तरफ से, तो मैं बोलता ही बोलते हो लेकिन वो सुनाई नहीं दे रहा क्योंकि ग्रुप ही खतरनाक है तुम्हारा, ठीक है। हाँ ग्रुप भी खतरनाक है सर, और मीट में शायद आवाज दब जाती है सब की, कुछ होता होगा वो मैंने भी देखा कि वो दब जाती है, अगर कोई बंदे का ऐसा होता है कि वो माइक अगर सामने वाला बोलने लग जाए ना तो वो अपने आप जी मीट उसको म्यूट कर देता है। हाँ सर, ठीक है। ये किसकी है? प्रज्वल। प्रज्वल यस सर, आई एम ऑडिबल? हाँ जी सर, आप ठीक है। तुम्हारा इंडिविजुअल नरेशन अच्छा था, यू गेव इंडिविजुअल नरेशन फॉर अराउंड 43 सेकंड्स, ठीक है। तुम्हारा कौन सा चैनल क्या? 3 सेकंड एक्स्ट्रा, ठीक है। एंड योर स्टोरी वाज आल्सो रेगुलर स्टोरी,
ठीक है, ज्वाइनिंग अकेडमी, ठीक है, ठीक है, तुम्हारी बॉक्स मार्किंग से मुझे समझ आना चाहिए तुम्हारी है, ज्वाइनिंग अकेडमी, ठीक है ना, तुम्हारी स्टोरी रेगुलर स्टोरी है, आई वॉन्ट यू टू कम अप विद सम न्यू आइडिया यार, तुम ये बोल सकते हो कि ये बंदा लाइक एक रिसर्च पेपर पे काम कर रहा था एंड ही पब्लिश द पेपर एंड वो जो था वो मुझे क्या लाइक वो मतलब ना जो लड़का था वो मुझे जैसे दिखा था उसने शॉर्ट्स पहन रखे हैं तो मुझे लगा स्कूल ड्रेस है वो। नहीं स्कूल ड्रेस वो घर पे भी तो रिसीव कर सकता है शॉर्ट्स में यार, 17-18 साल के लड़के चड्डाई तो पहनते हैं। नहीं सर उसने जैसे टकिंग कर रखा था अपनी शर्ट ऐसे मैंने देखा। ठीक है तो नहीं फिर स्कूल से रिलेटेड कुछ बना दो कि वो लाइक अपने स्कूल से आया एंड ही रिसीव्ड, जैसे तुम्हारे पीआईक्यू में कोई स्पोर्ट्स मेंशन है? हाँ सर है, बैडमिंटन है, तो तुम बोल दो कि वो उसने रीजनल्स में अच्छा परफॉर्म किया था एंड ही गॉट द कॉल फॉर द नेशनल लेवल, ठीक है, तो उसके लिए कैसे तैयारी करता है वो बना दो, क्योंकि एनडीए और ओटीए ये सब बहुत रेगुलर है, जब तुम कुछ अलग करोगे ना तभी तो लगेगा ओ माय गॉड प्रज्वल कुछ अलग किया, प्रज्वल को मैं देखूंगा, ठीक है, और बाकी लोगों ने ओटीए आईएमए बनाया ना तो वो अलग ही एक ही कैटेगरी में आ गए, तुम उस भीड़ में क्यों जाना चाहते हो? ठीक है प्रज्वल, तुम्हारी स्टोरी फुल ऑफ एक्शन है, मैं ये नहीं बोल रहा तुम्हारी स्टोरी में कुछ कमी है, बट इट इज अ रेगुलर स्टोरी, राइट राइट, तो ट्राई टू लाइक स्टैंड आउट ऑफ द क्राउड। I have a doubt, like, अगर मैं हम ग्रुप से अलग स्टोरी बना रहे हैं वो ठीक है सर, पीपीटी तक ठीक है, लेकिन जीडी पार्ट आएगा ना सर तो उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। जीडी पार्ट में बताऊंगा, जीडी पार्ट में तुम्हें ऑलवेज गो फॉर द ग्रुप, ठीक है, जीडी पार्ट में जो सबसे बेसिक स्टोरी होगी जो कि सबसे ज्यादा लोगों ने क्या बोला ज्वाइनिंग अकेडमी, तो yes. जब तुमने अपनी स्टोरी बनाई ना अब अपने लेवल को दिखाओ कि भाई मेरा लेवल है ये, ठीक है, लेकिन अब मुझे ग्रुप के साथ कॉपरेशन भी दिखाना है, अब ग्रुप की स्टोरी वो लोग ये डिस्कस कर रहे हैं, तो तुम्हें इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए, तुम्हारा सोशल एडजस्टमेंट इतना अच्छा होना चाहिए कि तुम हाई लेवल थिंकर हो, लेकिन तुम एक लो लेवल पे आके भी ऐसी स्टोरी पे कंट्रीब्यूशन दे सकते हो कि भाई अगर वो लोग बोल रहे हैं कि ज्वाइनिंग अकेडमी पे बनाते हैं तो इस स्टोरी को ऐसा एक्शन ऐड करो ना कि जैसे ये तुम्हारी खुद की स्टोरी है, ठीक है, जीडी के टाइम पे ऐसे एक्ट करो कि यही स्टोरी है बेस्ट, है ना, लेकिन तुमने अपना लेवल सेट कर चुका है कि सर मेरा स्टैंडर्ड है सर मैं रिसर्च पेपर लाइक लिखूंगा एंड मुझे कॉल आएगा एमआईटी से, एमआईटी अमेरिका से कि लाइक आपको स्कॉलरशिप देते हैं आप इधर आके पढ़िए, और तुमने यहाँ पर एनडीए वालों को सपोर्ट करके उनमें ऐसे एक्शंस ऐड करे कि अकेडमी ही ज्वाइन करा दी, समझ आ रहा है, तो जीडी और उसमें समझ आ रहा है ये तुम्हारी जो डायनेमिक है, ठीक है, डायनेमिक्स होना चाहिए, ठीक है, ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि आप कैसे शो करोगे, ठीक है, राइट राइट। एंड प्रज्वल तुम्हारे कुछ पॉइंट्स मुझे सुनाई दिए थे बट ड्यू टू द कियोस मुझे कुछ ज्यादा क्लैरिटी पता नहीं चली, ठीक है, वही तुम भी कुछ अकेडमी से रिलेटेड कुछ बना रहे थे, पॉइंट्स दे रहे थे। हां सर ये बंदा उसने क्या, मैं कह रहा था कि स्टोरी के में प्रेजेंट के एक्शन डालो तो सब बता रहे थे कि फिर मार्शल डालो, ठीक है, डोंट टॉक अबाउट कि वो 4 साल बाद क्या बनेगा, मैं इस पर फोकस कर रहा था कि ऐसे एक्शंस डालो जो 5-6 महीने के अंदर वो कर सके, और ये बहुत ज्यादा हाई लेवल की मैक्सिमम वन ईयर, अगर तुम्हें देखो अगर जैसे सुधांशु ने बोला कि मैं तो ओटीए पे बनाऊंगा, तो अगर एक स्टोरी बनानी है ना ओटीए पे तो इस पे ये बनाओ कि लाइक स्टार्टिंग में ही डाल दो कि रिसेंटली ही क्लियर्ड हिज एसएसबी एंड ही गॉट मेरिट इन एज वेल एंड ही रिसीव्ड द जेएल, ठीक है, फॉर द ज्वाइनिंग द अकेडमी, फिर वो अकेडमी जाने से पहले अपने परिवार के साथ कैसे रहता है, ही टुक ब्लेसिंग्स फ्रॉम हिज पेरेंट्स बाय टचिंग देयर फीट एंड हिज मदर बिकेम इमोशनल एंड आफ्टर दैट ही गिव ट्रीट टू हिज पेरेंट्स एंड फैमिली मेंबर्स एंड देन ही लाइक वेंट फॉर शॉपिंग एंड ऑल सब कुछ किया, आल्सो वर्किंग ऑन हिज फिजिकल फिटनेस एज वेल सर, फिजिकल फिटनेस तो हो ही गया, फिजिकल फिटनेस तो वो उसका जेएल आ रहा था उससे वो तो कर ही रहा था रेगुलरली, वो भी तुम डाल सकते हो, फिर उसके साथ लाइक जहां जिस दिन पे रिपोर्टिंग करनी थी वहां पे रिपोर्ट करता है, ही मेट न्यू पीपल, ठीक है, कि भाई वो बहुत सारे जो कैडेट उसके साथ होने वाले थे अगले 49 वीक्स के लिए, तो वो उनसे मिलता है, गले मिलता है, फिर वो जो कमराडरी और ब्रदरहुड वाली फीलिंग आती है वो आता है, फिर दे कंप्लीटेड देयर डॉक्यूमेंटेशन और फिर उसका जो खतरनाक ट्रेनिंग होती है वो शुरू होती है, बीच में कुछ इंस्टांसेस डाल दो अगर तुम्हारा कोई दोस्त है, ठीक है, अकेडमी में, कि उससे पूछो कि भाई पहले महीने में क्या होता है, तो बता दो कि फिर रगड़ा पट्टी होती थी, ठीक है, दे वेंट टू क्लासेस और उनको सोने को नहीं मिलता था, ये सारी चीजें डाल दो, ठीक है, ये स्टोरी बना दो, है ना, क्योंकि ये इसकी बात कोई नहीं करेगा, प्रिपरेशन की सब करेंगे, क्योंकि प्रिपरेशन बहुत इजी है, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कराना बहुत इजी है, समझ आ रहा है? हां जी सर, ठीक है, अच्छा भैया वो नहीं, ठीक है, ओके हो गया, ओके ठीक है, ये किसकी है, प्रियांशु, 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 ठीक है, योर इंडिविजुअल नरेशन वाज गुड, थोड़ा सा लास्ट में हड़बड़ी हो रही है, ठीक है, महसूस हो रहा है कि प्रियांशु थोड़ा गड़बड़ हो रहा है, ऐसा लगता है कि तुम 2-3 दिन बाद आ रहे हो, अगर तुम लगातार आते हो तुम्हारा फ्लो बना रहता है, लेकिन जैसे ही 2-3 दिन बाद आते हो तुम्हारा ऐसा लगता है फ्लो गायब है, ठीक है ना, उस पे काम करो, ऐसा नहीं था कि तुम कोई फंबल कर रहे हो या पॉजेस ले रहे हो, लेकिन पता चल रहा है कि अनइंटेंशनल एक वो है, ठीक है, हेजिटेशन है, ठीक है, टॉकिंग अबाउट योर स्टोरी, ठीक है,
बॉक्स मार्किंग तुम्हारी ठीक है ना, एंड अटेंडिंग जॉब इंटरव्यू ठीक है ना, ठीक है, योर स्टोरी वॉज गुड, ठीक है, तुम्हारी स्टोरी में भी वही सिमिलर लाइन थी लेकिन लाइक थोड़ा सा तो हटके था ग्रुप से, वो भी चल जाएगा है ना। इसके अलावा और भी चीजें तुम ऐड कर सकते हो जो हम लोगों ने मल्टीपल आइडियाज डिस्कस करे, ठीक है ना। एंड जीडी पार्टिसिपेशन प्रियांशु तुम्हारा अच्छा था, ठीक है, यू स्पोक फॉर अराउंड 3 to 4 times, मुझे सुनाई दे रही थी तुम्हारी आवाज, ठीक है ना। ये पृथ्वीराज नहीं मानेगा, पृथ्वीराज एक नॉर्मल चीट को भी कॉन्फिडेंशियल बना देता है, ठीक है। ये मजे आ रहे हैं, एक बना दिया, ये फील ले रहा है। मैंने इसको बताया कि एनवायरमेंट क्रिएट करो, ये फुल एनवायरमेंट क्रिएट करता है, ठीक है ना, बढ़िया। ठीक है पृथ्वीराज, योर इंडिविजुअल नरेशन वाज गुड, यू स्पोक अराउंड 46 seconds, बढ़िया इंडिविजुअल नरेशन था, मजा आ रहा था सुन के, ठीक है। एंड योर स्टोरी वाज रिलेटेड टू प्रिपरेशन फॉर एनडीए, ठीक है, देखो बॉक्स मार्किंग ठीक है, प्रिपरेशन फॉर एनडीए रेगुलर स्टोरी है, चल जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि इस स्टोरी पे कोई निकाल देगा तुमको, निकालेगा नहीं, लेकिन तुम्हें अगर स्टैंड आउट करना, यू कैन इजीली स्टैंड आउट अगर तुम कोई नई स्टोरी एक डिफरेंट स्टोरी लेके आओगे, ठीक है ना पृथ्वी। योर स्टोरी वॉज गुड, लेकिन तुम्हारी स्टोरी में ना तुम देखो ये ऑफिसर भी बना दियो, ज्यादा मत करो, अगर SSB की तैयारी कर रहे हो ना तो SSB की तैयारी के बारे में डिस्कशन करो और उसकी मैक्सिमम SSB क्लियर करा दो, दैट्स इट। उसका मेडिकल और मेरिटेन भी मत करो, वो भी जरूरत नहीं है, ठीक है ना, उसकी SSB क्लियर हो जाती है, उसकी प्रिपरेशन, दैट्स इट, इतनी स्टोरी, इतना जल्दी जल्दी मत भागो, अगर तुम इतना जल्दी भागोगे ना तुम एक्शंस मिस कर जाओगे, डिटेलिंग मिस कर जाओगे, समझ आ रहा है, उस पे करो, ठीक है। और पृथ्वीराज, जीडी में थोड़ा बहुत तुम्हारे पॉइंट्स मुझे सुनाई दे रहे थे लेकिन वो भी थोड़ा जा रहा था, ठीक है, तुम भी केओस में पार्टिसिपेट ले रहे थे तो कुछ समझ नहीं आ रहा था, ठीक है। अच्छा, तो दो या तीन पॉइंट सुनाई दिए कि तुमने भी वही एनडीए प्रिपरेशन से रिलेटेड सपोर्ट किया, उसको ऐड किए पॉइंट्स, लेकिन लाइक थोड़ा सा वॉइस को रेस करो, अगर तुम्हारी कोई सुन नहीं रहा ना, वॉइस को रेस करके सुना दो लोगों को कि जेंटलमैन नोबडी इज ऑडिबल, ठीक है, मेरी तरफ देखो, फिर तुम बोल देना कि ओके जेंटलमैन लेट्स गिव चेस्ट चांस टू चेस्ट नंबर सो एंड सो टू स्पीक, ठीक है। आदित्य, योर इंडिविजुअल नरेशन वाज गुड एंड यू स्पोक फॉर अराउंड 59 seconds, ठीक है, एंड योर स्टोरी वाज रिलेटेड टू रिसीविंग कॉल लेटर फॉर इंटरव्यू, ठीक है, बॉक्स मार्किंग ठीक है, एक्शन पार्ट ठीक है, और तुम्हारी हैंडराइटिंग भी बहुत बढ़िया है, ठीक है, और रिटन एनडीए एग्जामिनेशन हो जाता है, तुम्हारी वही सिमिलर काइंड ऑफ स्टोरी है, ठीक है, तुम्हारा ये एक्शन पार्ट बहुत अच्छे हैं। नहीं, घर पे चिल्लाओ, बोल दो कि मम्मी आपको देखना है ना मुझे अफसर बनते हुए, ठीक है ना, तो इतना कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा आपको, ठीक है, तुम्हारा एक्शन पार्ट अच्छा है ना। आदित्य, योर जीडी पार्टिसिपेशन वॉज ऑल्सो गुड, मुझे तुम्हारे पॉइंट सुनाई दे रहे थे, ठीक है ना, एंड थोड़ा सा वही बोलूंगा कि कम अप विद सम न्यू आइडिया, ठीक है ना आदित्य, बट मेरे को जो पिक्चर से परसीव हुआ कि वो कोई मतलब 17-18 साल का बच्चा है, तो थीम तो ऐसे मतलब जैसे थीम मेरे पास हाई लेवल थी। नहीं, 17-18 साल के बच्चे के पास और किस बात की कॉल आ सकते हैं, या तो वो साइंस ओलंपियाड के लिए नेशनल क्वालिफाई कर गया है, हैकाथॉन के लिए क्वालिफाई कर गया है, या स्कूल को रिप्रेजेंट करने वाला है किसी स्पोर्ट्स में, जो भी तुम्हारे PIQ में डला है ना उसको उठा के चिपका दो, लेकिन याद रखना, एक बात याद रखना, अगर तुम एक नई स्टोरी बना रहे हो और अगर तुमने उसके श्योरिटी नहीं है कि तुम उसको बिना विदाउट फंबल उसको नरेट कर पाओगे, तो गो विद द रेगुलर स्टोरी भाई, नरेशन में फंबल नहीं होना चाहिए, ठीक है, एक बार को रेगुलर स्टोरी चल जाएगी, लेकिन स्टोरी जो तुम नरेट कर पाओ कॉन्फिडेंस के साथ वही लिखना, अगर तुमने स्टोरी बिल्कुल नए आइडिया के साथ लिखी है, याद रखना उसको ऐसा रट्टा मारो कि ऐसा लगना चाहिए घर से बना के लाए हो, ठीक है ना, गॉट इट आदित्य, इंडिविजुअल कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे सेम पिक्चर एक आती है जिसमें एक पिक्चर सेम आती है जिसमें अराउंड 30 पोस्टमैन रहता है, बट जो रिसीविंग पर्सन होता है वो 35 years का ओल्ड मतलब पर्सन रहता है, तो उसमें एक थीम मतलब जो मेरे माइंड में था पहले से ही, मतलब वो घर पे था और जो अचानक बिजली का बिल समर में उसके पास बहुत ज्यादा आता है, तो वो सोलर पैनल इंस्टॉल करवाता है अपने घर में, तो परफेक्ट थीम है, थीम है ये माइंड में आया, बट मेरे को वही लगा ना कि वो छोटा बच्चा है तो वो कैसे मतलब इंस्टॉल करवा सकते हैं सोलर पैनल, और नहीं वो इंस्टॉल नहीं करवा सकता, अपने पापा को सजेस्ट तो कर सकता है, पापा कन्विंस करेगा, तुमने SGT में बोला है कि माय पेरेंट्स सीक सजेशंस एंड ओपिनियंस ऑन डिसीजंस रिलेटेड टू फैमिली मैटर, है ना, ये चीज जस्टिफाई करने की बात आ गई, उसने देखा कि भाई बिल तो बहुत ज्यादा आ रहा है गर्मी में,
ठीक है, वो अपने पापा को सजेस्ट करता है कि पापा एक न्यू गवर्नमेंट स्कीम आई है जिसके अंडर सब्सिडी में हम लोगों को अगर हम लोग इस किलोवाट का इस पे रिसर्च करना कि गवर्नमेंट स्कीम कौन सी है, कितने किलोवाट पे कितना सब्सिडी मिलता है ना, अगर तुम जैसे मेरे एक दोस्त ने अभी लगवाया उसने 5 लाख किया उसको 2 लाख की सब्सिडी मिल गया, ठीक है। तो ये सारी मैन्यूट डिटेल्स मेंशन करो यार, मजा आ जाएगा सुन के आदित्य, ठीक है ना। ठीक है नेक्स्ट बढ़ते हैं, ये किसकी है? मेरी भी अजय, ठीक है अजय। इंडिविजुअल नरेशन में वो फिलर्स आ रहे हैं, आ रहा है, तुमसे एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ मैं, तुम तो सीजन खिलाड़ी हो, ठीक है, तुम अगर बीच में फिलर्स निकाल के लाओगे फिर कैसे काम चलेगा, ठीक है। तो यू स्पोक फॉर अराउंड 56 सेकंड्स, ठीक है, एंड योर स्टोरी वॉज गुड, ठीक है, तुम्हारी स्टोरी अलग थी, अगर मेरे को तुम्हारी आवाज सुनाई देगी ना कि भाई इसने एक बंदे ने ऐसा बनाया कि वो अराइवल ऑफ गेस्ट कुछ करके लेटर आया कि वो लोग आने वाले हैं ऐसे ऐसे करके, फिर वो तैयारी करता है, ठीक है, लेकिन मुझे ये नहीं पता कि कौन से कहाँ पे ये लेटर वेटर भेज के लोग आते हैं, ठीक है ना, कहाँ पे आते हैं अजय, तुम्हारे यहाँ आते हैं क्या, लेटर भेजते हैं क्या पहले रिलेटिव आने से पहले? ये वो मैंने 1990s का पिक्चर परसीव की थी, उस जमाने की। नहीं नहीं, वो परसीव तुम्हें अभी करंट जमाने की करनी है, ठीक है ना, तो ये चीज मुझे जस्टिफाइबल नहीं लग रही कि आज के जमाने में कौन मतलब लेटर भेज के पहले लेटर भेजता है कि हम लोग आ रहे हैं, ठीक है, वो चीज तो उस चीज को जस्टिफाई करने की कोशिश करो, ठीक है, वो चीज मुझे जस्टिफाइबल नहीं लग रही। वो ये बोल सकते हो कि उसको इन्फॉर्मेशन मिलती है कि ऐसा बोल सकते हो कि उसके पेरेंट्स आउट ऑफ टाउन होते हैं, ठीक है, एंड उसके लाइक पेरेंट्स आउट ऑफ टाउन होते हैं तो फिर वो लाइक घर पे लेटर भेजते हैं कि कोई रिलेटिव आने वाला है, ठीक है, तो उसका ख्याल रखना जब तक हम लोग नहीं आ जाते, तो फिर उसको जस्टिफाई कर देना, ठीक है ना अजय? श्योर भैया, ठीक है। एंड योर स्टोरी वाज यूनिक, स्टैंड लाइक योर स्टैंडिंग आउट ऑफ द क्राउड, है ना, एंड जीडी पार्टिसिपेशन वाज आल्सो गुड, ठीक है, तुम्हारे मुझे पॉइंट सुनाई दे रहे थे, ठीक है, ओके भैया, ठीक है, ठीक है, मेजोरिटी ऑफ यहाँ पे तो सबका हो गया ना जो भी इस स्लाइड में। सर भाकुनी सर का नहीं हुआ, सॉरी संजय भाई का नहीं हुआ, भाकुनी बोलते उसको, मतलब एक्सेंट से लग रहा था थोड़ा, भाकुनी सर कर सकता है, वो कर सकता है, मिमिक्री तो कर ही सकता है, ठीक है। संजय यू आर देयर? जी जी संजय, इंडिविजुअल नरेशन बढ़िया था तेरा, 50 सेकंड्स और सपनों के शहर मुंबई, तू ही शुरू करता है कि अजय शुरू करता है? अच्छा अजय शुरू करता है, ठीक है ना, बढ़िया। एंड योर स्टोरी वॉज रियली गुड, ठीक है अजय, तेरे भाई ने वो स्टोरी जस्टिफाई कर दी कि आजकल क्या होता है, राखी तो भाई ऑफलाइन ही भेज सकते ना, वो तो फोन से नहीं भेज सकते, तुमको ऐसा कुछ करना था, ठीक है, कि उसकी बहन के लाइक बहन ने वो राखी भेजी और लेटर भेजा है ऐसे से करके, फिर वो लाइक रक्षाबंधन में फिर वो अपनी बहन को वीडियो कॉल कर देता है, फिर बहुत सारी चीजें प्लान करता है, अपनी बहन के लिए एक गिफ्ट ऑर्डर कर देता है, वो सारी चीजें इसने बहुत अच्छी करी, ठीक है ना। और अगर बात करूं जीडी पार्टिसिपेशन ऑल्सो गुड संजय, ठीक है, अप टू द मार्क, है ना, एंड कॉमन ग्रुप स्टोरी भी ठीक थी, तेरे को नॉमिनेट भी किया एंड यू स्पोक फॉर अराउंड 54 सेकंड्स, ठीक है। इसके अलावा किसी का रह गया फीडबैक? भूपेश, इम्प्रूवमेंट क्या हुआ इसमें? इम्प्रूवमेंट तुम्हारा कुछ नहीं, बढ़िया, बस ऐसे ही चलते रहो, ठीक है ना, नो नीड टू डू एनीथिंग एक्स्ट्रा, थैंक यू भूपेश, योर इंडिविजुअल नरेशन वाज गुड, ठीक है, एंड यू आल्सो मेड स्टोरी रिलेटेड टू प्रिपरेशन ऑफ एसएसबी रेगुलर। भैया मुझे एक और थीम आ रही थी पर फिर मुझे लगा कि दिवाली के लिए कौन ही वो लेटर भेजता है, कि उसको घर से लेटर आया उसके गांव से कि दिवाली के लिए आ रहे हैं सब लोग रिलेटिव, और तो वो गया अपने हॉस्टल से वहाँ गाँव, फिर अरेंज करवाया दिवाली के लिए, तो मुझे लगा कि कौन ही लेटर भेजता है। मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, इसको ऐसा बोलो कि इसको इन्विटेशन आता है, ठीक है ना, जैसे इन्विटेशन आता है, इसको आता है कि गाँव में ना भगवद गीता का पाठ हो रहा है, ठीक है, या भागवत बैठी हुई है, और उसपे वो लोग कैसे करते हैं लाइक वो इनविटेशन मिलता है तो वो अपने दोस्तों को भी, चार दोस्तों को भी लेके चलता है, बोलता है यार कि भगवत गीता का पाठ हो रहा है, चलो मेरे साथ, मैं तो गांव भी घुमा के लाऊंगा और हम लोग ये अच्छे काम में पार्ट भी ले लेंगे, ठीक है ना भूपेश? पर भैया ये दिवाली वाली जस्टिफाइबल सी एक नहीं है यार आजकल, मुझे ना देखो दिवाली वाली जस्टिफाई तभी होगी जब उसमें कुछ ऐसा लेटर में मेंशन होगा या कुछ ऐसी चीज जो हम लोग ऑफलाइन भेज सकते हैं सिर्फ, ठीक है, जैसे रक्षाबंधन वाला मुझे समझ आ गया कि राखी भेज रहे हो, आजकल राखी तो ऑफलाइन ही भेजते, चाहे तुम कितनी भी टेक्नोलॉजी हाई ले आओ, है ना, मिठाई नहीं भेजेगा, मिठाई भी तो ऑफलाइन नहीं भेजोगे, ऑनलाइन कैसे भेजोगे मिठाई पैसे खरीद लो ऐसा बोलते हैं पैसे
जोमेटो से ऑर्डर कर देंगे उसको उधर से उसी एड्रेस पे। आजकल तो एनवायरनमेंट खराब हो गया भाई, लोगों की लोग डरते हैं कि भाई ये ना बोल दे कि भाई ऑनलाइन ही करते जोमेटो पार्टी करते, ठीक है ना, तो डरते हैं कि यार साला पट्टा ट्रीट ना मांग ले, है ना। भैया ये जस्टिफाइड है कि मतलब वो गांव का एरिया है तो फिर गांव के एरिया में लोगों को उतना पता नहीं है कि कैसे यूज करते हैं, इसलिए उन्होंने लेटर लिख के भेजा। वो गांव का एरिया लग नहीं रहा, वो बच्चा थोड़ा पढ़ा लिखा नहीं। भैया वो शहर के एरिया में लेटर आया पर ना से लिखा है वो गांव का एरिया। हाँ तो मैं तुम्हें क्या बोल रहा हूँ कि गांव वाले ने इसको इन्विटेशन भेजा है फॉर सम इवेंट और फिर ये अपने चार दोस्तों को लेके जाता है। तुम्हारी वो कॉपरेशन वाली और सोशल एडजस्टमेंट वाली चीज भी दिख गई, ये चार लोगों को और इन्फ्लुएंस करता है कि भाई छुट्टी तो आई गई है, एग्जाम ओवर हो चुके हैं तो चलो मेरे गांव, और वो अपने गांव में अपने दोस्तों को लेके जाता है, सारी चीजें प्लान करता है। तुम्हारी ऑर्गेनाइजिंग एबिलिटी भी आ गई, ठीक है, इन्फ्लुएंसिंग एबिलिटी भी आ गई, और फिर घर जाके उनके लिए गिफ्ट लेके आता है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला फैक्टर भी आ गया, ठीक है, लाइवलीनेस आ गई, घर पे जाके फिर उनको पूरा गाँव घुमाता है, फिर वो भगवत गीता के पाठ में अटेंड करते हैं या जो भी इवेंट गाँव में हो रहा है, शादी हो रही है, शादी का कार्ड आया, ठीक है, शादी का कार्ड तो भेजा जाता है, शादी का कार्ड बोल सकते हैं, शादी का कार्ड, ठीक है, ये सारी चीजें तुम सोच सकते हो, ठीक है। एनीथिंग एल्स एनीवन भैया, इस पे और थीम बताओ ना, चार पांच सर इसमें, सर मैथ्स थीम्स होगी, राहुल को एक बार, राहुल का मैं वो दे दूं यार लाइक फीडबैक। राहुल आई एम ऑडिबल? यस सर। तुम्हारा फीडबैक दिया मैंने? नो सर। ठीक है राहुल, योर इंडिविजुअल एडिशन वाज गुड, ठीक है, एंड द स्टोरी वाज आल्सो गुड, लाइक तुमने भी बहुत हटके स्टोरी बनाई, क्वालिफाइंग ओलंपियाड एंड ऑल, मजा आया तुमको, लाइक जब देखो जब मेरे को चार से पांच लोग एनडी वाली स्टोरी बोल रहे होंगे, आईएमए वाली बोल रहे होंगे ना, और बीच में कोई ओलंपियाड बोल देगा, कोई बीच में रक्षाबंधन बोल देगा, कोई बीच में रिसीविंग गेस्ट बोल देगा, तो ये ह्यूमन नेचर है कि वो उसकी छाप मेरे दिमाग में छप जाएगी कि संजय ने रक्षाबंधन बोला था, राहुल ने ओलंपियाड बोला था, ठीक है, लाइक अजय ने ये बोला था, और बाकी एनडीए वालों को मैं एक कैटेगरी में डाल दूंगा, ये मैं नॉर्मल बता रहा हूँ, प्रैक्टिकली तुम भी देखोगे कि तुम फिर एनडीए वालों को एक इंडिविजुअली आइडेंटिफाई नहीं करोगे, जो बंदों की यूनिक थीम होंगी ना उनको तुम आइडेंटिफाई करोगे, ठीक है ना, तो गो विद दैट, ठीक है। राहुल तुम्हारी स्टोरी अच्छी थी, एंड जीडी पार्टिसिपेशन में थोड़ा काम करो, एक कॉन्ट्रीब्यूशन जीडी पार्टिसिपेशन में पता नहीं चल रहा था, ठीक है ना राहुल, ठीक है, एनीथिंग एल्स एनीवन? मेरे को कहां पे काम करना पड़ेगा अभी, स्पेशली नरेशन? सुधांशु तुम्हारा इंडिविजुअल नरेशन अच्छा था, ठीक है, तो पिक्चर तुम वही लास्ट लास्ट में लेके आए थे उसको शुरुआत में लेके आओ, जीडी में थोड़ा सा प्रोएक्टिवली पार्टिसिपेट करो, तुम्हारी आवाज नहीं सुनाई दे रही थी मुझे, वो सर यहीं पे दिक्कत हुई वैसे, जीडी में नॉर्मल नॉर्मल तुम्हारा अच्छा है ना रियल लाइफ में? हां सर रियल लाइफ में। भैया मेरा जीडी, अबे सर इसमें लिया है तो मैंने भूपेश का जीडी गायब था, भूपेश तेरा पता नहीं मुझे सुनाई नहीं दिया आवाज, भैया मेरी आवाज दबा दी है, क्या हो गया, एक दो थीम एक्स्ट्रा बताओ जिस पे विचार है, मेरे को दो मिनट तक तो कोई थीम ही नहीं पता चली। अरे देखो यस यस टुडे इज द लास्ट सेशन ऑफ दिस करंट वर्कशॉप, ठीक है, अब देखो पहली थीम हो गई शादी का कार्ड आया गांव से, आवाज आ रही है मेरी? यस सर। बंद कर देते हैं नेटवर्क इशू हो रहा है, ठीक है, तो शादी का कार्ड आया गाँव से पहली थीम वो हो गई, रक्षाबंधन की राखी आई है गाँव से या घर से, ठीक है, सेकेंड थीम वो हो गई, ठीक है, ठीक है, थर्ड थीम हो गई आपको किसी नेशनल लेवल के लिए स्पोर्ट्स में रिप्रेजेंटेशन के लिए वो आया कॉल लेटर आया कि आपको नेशनल लेवल पे रिप्रेजेंट करना अपने स्कूल को, ठीक है, चौथी थीम अपनी ज्वाइनिंग एनडीए हो गई, ठीक है, पांचवी थीम ओलंपियाड वाली हो गई, हैकाथॉन वाली हो गई, है ना, ये सारी चीजें हो गई। सर एक और थीम आ रहा है माइंड में, जैसे सर पहले मैथ्स के थ्योरीज को हार्वर्ड यूनिवर्सिटीज वगैरह नहीं भेजते हैं बना करके रिसर्च करने के बाद, तो वही चीज बोला ना कि एमआईटी ने तुम्हारे रिसर्च पेपर को देखा और उन्होंने बोला भाई ये तो हमारे घर में होना चाहिए, ठीक है, तो उसको अमेरिका बुला लेंगे, ठीक है, तो ऐसे करके यू कैन मेक मल्टीपल, या एक और भी हो सकती है कि वो इलेक्ट्रिसिटी बिल दिखता है कि इस बार ज्यादा है फिर उसके हिसाब से वो, जैसे कि हमने डिस्कस किया था इलेक्ट्रिसिटी बिल है पोस्टमैन थोड़ी आता है, हां भैया ठीक है, अरे नहीं कोई ये बात है। मैं नहीं, फिर देखो पिक्चर तो हेजी है तो जनरली मेरे घर में तो अभी जो मेरा होम टाउन है ना वहां पर बिल रखने आता है, वैसे तो ऑनलाइन भी आ जाता है आजकल लेकिन बिल छोड़ के जाता है ऑफलाइन तरीके से, तो लाइन में आता है, लाइन में आता है, तो उसमें तुम बना सकते हो कि वो सोलर पैनल इंस्टॉल करने के लिए, उसके बाहर भी सर उसमें क्लियर दिख रहा है कि वो कैप पहना हुआ है, एकदम पूरा पोस्टमैन टाइप उसका स्ट्रक्चर है, अब वो उसमें तुम्हारे यहाँ पे पोस्टमैन देने आता है कि कौन देने आता है, उसमें नहीं आता सर वो बिजली वाला आता है, अच्छा अच्छा, तो देखो परसेप्शन के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, अगर हेजी पिक्चर है ठीक है, अगर ये दिख रहा है कि वो पोस्टमैन नहीं है कोई नॉर्मल बंदा कुछ दे रहा है तब जाके तुम उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है, अगर तुम्हारे यहाँ पोस्टमैन देने आता है तो तुम देख सकते हो,
ठीक है ओके देन फिर मिलेंगे ऑल द वे ऐसा बोल सकते हैं कि वो ये पोस्टमैन है वो देखता है कि अभी आजकल साइकिल वगैरह यूज करो बहुत टाइम लग रहा है तो एक इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल ही अपना वो कर लेता हूँ परचेज नहीं लेकिन देखो यहाँ पे बंदा अपने लिए कर रहा है ना ठीक है ऐसी स्टोरी मत बनाओ जहाँ पे वो बंदा बस अपने ही हेल्प के लिए कुछ कर रहा हूँ ये कुछ लाइक ये बोल सकते कि उसके पापा थे उसके पापा लाइक पोस्टमैन है ठीक है तो उसके पापा को वो देखता है कि पापा क्या कर रहे हो यार साइकिल से अभी भी क्यों साइकिल चला रहे हो तो वो पापा को सजेस्ट करता है कि पापा एक नया व्हीकल आया ठीक है गवर्नमेंट स्कीम जो फ्लेम करके एक स्कीम है गवर्नमेंट स्कीम है जिसके अंदर आपको सब्सिडी मिलती है तो उसके अंतर्गत आपको अच्छी खासी सब्सिडी मिलेगी एंड यू कैन बाय इलेक्ट्रिक व्हीकल और वो अपने पापा को गिफ्ट करता है और गिफ्ट करने के बाद उसके पापा फिर उसको यूज करते हैं और एफिशिएंसी भी बढ़ जाती है और उसके पापा को थकावट भी कम होती है भैया इन्वेंशन भी लिख सकते हैं ना कि मतलब उसने देखा कि कोई मतलब पोस्टमैन को इतना वो टाइम लगता है इतनी धूप होती है तो उसने ट्राई किया कि इसको मोटराइज बना दें साइकिल को तो उसने कुछ ऐसे इन्वेंशन टाइप किया और फिर वो मोटराइज बन गई और फिर उसने मैंने एक लाइक उसमें देखा था शार्क टैंक में देखा था शार्क टैंक एग्जैक्टली वो मोटराइज साइकिल कुछ एक इंस्टॉल कर दोगे मोटर इंस्टॉल हो जाती है वो तो वो भी बना सकते हो ठीक है ना भूपेश सर इन सब में तो सर इन सब सारे थीम्स में मैंने जो हम लोग जो हीरो बनाया वो तो सामने वाले लड़के को बनाया अगर मान के चलो कि हमको पोस्टमैन को हीरो बनाना है वो इस ग्रुप में अगर हम उसको परसीव करते हैं 26-27 के आसपास तो ऐसा भी तो बोल सकते हैं सर कि वो एक घर में गया था लेटर देने के बट वो फाउंड किया कि वो जो लेटर था वो एक्चुअली उसका नहीं था वो किसी और का था बट उसका पोस्टल नंबर जो था वो डिफरेंट था तो उसके बाद ये अथॉरिटी से बात करता है उसके बाद उसको उसके जांच छानबीन करने के बाद उसका एग्जैक्ट एड्रेस पता करने के बाद फिर वो वहां पर जाकर डिलीवर कर खुद का बिजनेस करे जैसे कि वो अपने दोस्तों से बातचीत करता है खुद ही एक ऑफिस खोलता है संजय डोंट गो इन दैट डायरेक्शन क्योंकि वहाँ पे एक कैरेक्टर है जो तुम्हारी एज के इक्वल है ठीक है रफली तुम्हारी एज का है तो उस कैरेक्टर को ही अपना मेन कैरेक्टर बनाओ मेन प्रोटैगनिस्ट बनाओ ठीक है ना श्योर भैया ठीक है भूपेश तुम्हारा जीडी मुझे समझ नहीं आया ठीक है ना तो उसकी वजह से भैया मेरा कहां इंप्रूवमेंट जीडी आल्सो प्लेज अ वेरी क्रूशियल रोल भैया नरेशन तुम्हारा भूपेश अच्छा था ठीक है तुम्हारा नरेशन भी अच्छा था और स्टोरी भी अच्छी थी प्रिपरेशन फॉर एसएसबी वाला काम चल जाएगा उससे नहीं भैया मेरा कोई ठीक है पृथ्वीराज मैं अभी बताया तो था भाई सबको फीडबैक देने का मतलब क्या हुआ जब तुम ऐसे पूछोगे मुझसे जीडी में ना मेरे को एक प्रॉब्लम दिखाई दिया कि मैं भैया ऊंची वॉइस करके बोल रहा था ना तो समझ लाइक सुन ही नहीं रहे थे लोग आज ठीक है वो तो होता है भाई अब तो ऐसे मिलेगा तो ऐसे ही करना पड़ेगा कुछ ठीक है ना भैया अगर बना रहे हैं तो हाँ। कैसे डिसाइड करेगा कि इसको लूं इसको नहीं लूं सबका नरेशन भी बढ़िया है जीडी में सबकी बसड़ बच रही है कैसे डिसाइड करेगा नहीं तो फिर तो बोल दो ना जेंटलमैन एज मोस्ट ऑफ अस हैव मेड स्टोरी रिलेटेड टू प्रिपरेशन फॉर नहीं जीटीओ के जीटीओ कितने को स्क्रीनिंग करेगा सारे उन्हें एसएसपी के ऊपर भाई सब का नरेशन भी ठीक था अब देखो ये ऐसा थोड़ी होता है कि तुम्हारी स्टोरी के बेसिस पे थोड़ी और तीन चीजें वो क्यों करवा रहे हैं तुम्हारी स्टोरी राइटिंग तुमने क्या स्टोरी लिखी है वो जस्टिफाई कर रहे हो कि नहीं स्टिमुलस सेकंड योर इंडिविजुअल नरेशन अब सबका इंडिविजुअल नरेशन परफेक्ट नहीं होगा भाई 15 में से 7-8 लोगों का ही अच्छा होगा ठीक है और 7-8 लोगों में से 3-4 लोगों का जीडी अच्छा होगा तो जिन लोगों का सब कुछ अच्छा होगा वो 3-4 लोग स्क्रीन इन हो जाएंगे ठीक है अच्छा सर लाइक हेलो प्रज्वल सर मुझे बताया था एक लाइक रिकमेंडेड कैंडिडेट थे फिर उन्होंने बताया कि लाइक जीडी है ना कि जीडी लाइक चेरी ऑन द केक है कि मतलब इसमें 2-3 बार बस बोलना होता है इससे ज्यादा नहीं बोलना होता और कुछ लोग बोलते हैं कि एक्टिव पार्टिसिपेशन करो जैसे आप बोलते हो कि ज्यादा पार्टिसिपेट करो कुछ लोग बोलते हैं मैं ज्यादा नहीं बोलता मैं पता है क्या बोलता हूँ कि सबसे पहले इनिशिएट करो अगर इनिशिएट कर पा रहे तो अच्छी बात है लेकिन तुम्हारे दो पॉइंट्स के बीच में एटलीस्ट 2-3 स्पीकर्स का गैप होना चाहिए ये नहीं कि तुम कंटिन्यूअसली बोल रहे हो ज्यादा पार्टिसिपेट करने के लिए नहीं बोल रहा मैं बोल रहा हूँ तुमने एक पॉइंट बोला ठीक है जीडी स्टार्ट हुआ तुमने इनिशिएट करके बोल दिया जेंटलमैन एज मोस्ट ऑफ अस हैव मेड स्टोरी रिलेटेड टू एसएसबी प्रिपरेशन लेट्स गो अहेड विद इट एंड लेट्स ऐड एक्शंस टू इट अब तुमने एक पॉइंट बोल दिया अब यहाँ से 2-3 लोगों को अलाउ करो बोलने के लिए फिर उसके बाद तुम्हारा चौथा पॉइंट तुम्हारा वापस होना चाहिए फिर 3-4 लोगों को बोलने दो फिर 8-9 पॉइंट तुम्हारा होना चाहिए ऐसे करके पार्टिसिपेशन करना है तो तुम्हारा जितना मिनट जीडी चलेगा अगर वो 2 मिनट चलेगा तो 2 मिनट में तुम्हारा पार्टिसिपेशन होना चाहिए 2 मिनट में फिर तुम 2-3 बार बोल पाओगे अगर 10 मिनट का है तो 8-9 बार बोल पाओगे ठीक है 15 मिनट का है तो 12-13 बार बोल पाओगे तो इस हिसाब से तुम्हें बोलना है ठीक है ना ऐसा कोई मैं ये नहीं बोल रहा 10 बार बोलना है ठीक है 10 बार काउंटिंग मत करना
भैया मेरा वो हेलो भैया हाँ आदित्य बोलो वो जो जैसे शिवराज और प्रज्वल ने डाउट पूछा ना तो मतलब हो सकता है मेरे पास जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है वो हेल्प करेगा उनके लिए जो मेरा ग्रुप था 14 का ग्रुप था मेरा भोपाल में तो उसमें 14 में से 13 का निरीक्षण मतलब हम लोग 14 ग्रुप में थे और 13 हम लोग सारे सैनिक स्कूल वाले थे बस एक सिविलियन था तो 13 बच्चों का निरीक्षण मतलब टॉप नॉच निरीक्षण था जब जीडी चालू हुई तो पूरा जीडी में और कोई कुछ सुन ही नहीं रहा है किसी कोई कुछ सुन ही नहीं रहा किसी का तो उसने जीडीओ ने क्या किया ना जिसने ग्रुप मतलब कोऑर्डिनेट किया ना मतलब तो उनका मतलब अच्छा इम्पैक्ट पड़ा और मेरे ग्रुप से जो स्प्रेडिंग हुई जिन्होंने ग्रुप को कोऑर्डिनेट किया था बाकी क्योंकि नरेशन तक का अच्छा था स्टोरी तक की अच्छी थी टीचर क्लियर थी तो इसे कहीं ना कहीं मतलब अगर गवर्नेंस की तो कोऑर्डिनेट करना जरूरी होता है यार करना जरूरी है यस yes, मैं बोल रहा हूँ ना कि केओस में कॉन्ट्रीब्यूशन करने का कोई मतलब नहीं है अगर तुम्हें लगे ना कि ये केओस क्रिएट कर रहा है तो डोंट बी अ पार्ट ऑफ द केओस शांत बैठो मॉडरेशन करो भैया मॉडरेशन एक बार बोल के रुक जाना चाहिए कि बार-बार भी बोल लेना चाहिए कि सुन रहे नहीं एक बार बोल लोग सुन नहीं रहे भैया अगली वर्कशॉप कब है अगली वर्कशॉप कल सुबह से स्टार्ट हो जाएगी स्टेज वन की तो मैं भैया उस दूसरी वर्कशॉप में हूँ आपको पता ही है तो फिर मुझे आने की जरूरत है इसमें क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कंटिन्यू रखूँ थोड़ा प्रैक्टिस ये डिपेंड करता है तुम पे अगर तुम स्टेज वन अलग से करना चाहते हो तो वो तुम पे है अदरवाइज हम लोग वो जो बड़ी वाली वर्कशॉप है उसमें इवनिंग सेशन में प्रैक्टिस करेंगे पीपीटीटी सर हाँ पीपीटीटी करेंगे लेकिन उनका फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा नहीं होगा ठीक है ना ओके ठीक है भैया आप मॉर्निंग में भी लेते हो और शाम को वो फुल एसएसबी वर्कशॉप लेते हो ना हाँ हाँ और साथ में जॉब भी करते हो आप हाँ भाई बड़ा काम करते हो आप सोते कब हो सोता हूँ मैं 4 घंटे सच्ची भैया मेरे बराबर सोते हैं ये तो अमन सत्तरवाल हो गया सर आज सर वो बताते हैं भैया एक डाउट था कि मतलब आपने जैसे स्टोरी बताई मैरिज पे तो मैरिज की स्टोरी बन सकती है पर भैया एट द मोमेंट अगर मैंने वहाँ एसएसबी में ये दिवाली वाली स्टोरी लिख दी तो मतलब स्क्रीन आउट होने के चांसेस है क्या नहीं नहीं मैं तुम्हें बताऊं भाई अगर तुम्हारा तुम्हारा कॉन्फिडेंस फुल है ना तो तुम्हारी स्टोरी कैसी भी हो अगर तुमने इंडिविजुअल नरेशन शानदार तरीके से दे दिया तुमने जीडी बहुत अच्छे से मॉडरेट कर दिया इंडिविजुअल नरेशन लाइक लोगों को वो कर दिया तो एक बार को तुम्हारी छोटी मोटी गलतियां माफ कर देंगे बोलेंगे यार चल ठीक है बच्चा है गलती हो गई परसेप्शन में गलती हो गई इसका इंडिविजुअल नरेशन कम्युनिकेशन स्किल्स अप टू द मार्क है और इसका जीडी अच्छा है तो हो जाएगा तो जब तक तुम्हारा ना पूरा टास्क कंप्लीट ना हो जाए स्टोरी नरेशन और जीडी तब तक हार नहीं माननी यू हैव टू गिव योर 110% जब तक कंप्लीट नहीं हो जाता प्रोसीजर देखिए ये मत सोचो बाहर हो जाऊंगा ठीक है ना अगर भैया परसेप्शन के हिसाब से देखते फिर परसेप्शन के हिसाब से तुम्हें देखो तीन तीन असेसर वहां बैठे रहेंगे साइक इंटरव्यूइंग ऑफिसर और जीटीओ ठीक है तो साइक एक बार को बोल देगा कि यार ये डाउटफुल है इस बंदे को परसीव नहीं हुई पिक्चर अच्छे से लेकिन अगर इंटरव्यूइंग ऑफिसर और जीटीओ बोलेगा कि भाई इसका देखो इसने जीडी ग्रुप डायनेमिक्स अच्छा है और इंडिविजुअल रिलेशन कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा है तो बोलेगा ठीक है यार डाउटफुल था इसको भले ही पिक्चर नहीं दिखे होगी तो ले लेते हैं देख लेंगे इसको अंदर जाके ठीक है ना ये मेरे साथ हुई थी एक्चुअली क्या हुआ था कि मेरी स्टोरी काइंड ऑफ बहुत बेसिक थी उसमें एक मेल था एक फीमेल था तो मैंने बनाया था कि एक प्रोफेसर है इसको अभी गवर्नमेंट जॉब मिली है और ये घूमने गए हैं और फिर उसके बाद उसकी जो वाइफ है उसको चिंता होने लगती है उनके मदर फादर की तो वो उसको अरेंज कर देता है उनके बताता है कि कैसे उसने मैनेज करा बस इतनी बेसिक स्टोरी थी बाकी उन लोगों ने बहुत चीजें बनाई थी बहुत एक्शन डाले थे तो मैंने क्या करा था मैंने बस ग्रुप के साथ कोऑर्डिनेट करा था मतलब मैंने अपनी नरेशन दी एक आध दो बार अपनी स्टोरी जस्टिफाई करने के लिए ट्राई करा उसके बाद मैंने कहा कि अब चलो ग्रुप की स्टोरी के साथ मैंने मैनेज कर लिया और ग्रुप की स्टोरी कॉमन बनाई फिर उसके बाद तो फिर मैं हो गया था स्क्रीन हाँ भाई देखो तुम्हारी स्टोरी कोई भी हो तुम्हें ग्रुप के साथ ऐसे फ्लो कर फ्लो में जाना है कि जैसे तुम्हारी वो स्टोरी थी जो कॉमन ग्रुप थीम चुनी गई है भैया मैंने देखो हां अपनी स्टोरी लग रहेगी तो हम बोल नहीं पाएंगे जस्टिफाई करेंगे तो अपने पॉइंट गायब हो जाएंगे टाइम नहीं बचेगा तो शुरू से ही उनके साथ ही शुरू कर देना चाहिए कि हां ये मेरी नहीं शुरू से देखो सबसे पहले तुम्हें लगे ना कि तुम्हारी स्टोरी थीम अच्छी है तो तुम बोलो तुम कॉन्फिडेंस दिखाओ कि जेंटलमैन इट इज क्लियरली विजिबल फ्रॉम द पिक्चर बट देर आर टू कैरेक्टर्स वन मेल लाइक टू मेल्स एंड वन मेल इज रिसीविंग सम लेटर सो लेट्स गो अहेड विद लाइक ही इज रिसीविंग द जॉइनिंग लेटर ऑफ एनडीए है ना वी कैन ऐड एक्शंस टू इट फिर ऐसे करके अपनी स्टोरी बोल दो लेकिन अगर तुम्हें मौका नहीं मिल रहा इनिशियल में
ठीक है, तुम इनिशिएट नहीं कर पा रहे, अब ग्रुप वालों ने पहले ही डिसाइड कर ली, देन गो अहेड विद इट, फिर ग्रुप वालों के साथ हो जाओ। भैया जैसे मैंने नोटिस किया है ना कि वहां पे अगर हम ज्यादा हाई लेवल स्टोरी बनाने लगे तो स्टोरी नरेशन में फंबल कर जाते हैं हम, तो इसीलिए पीपीटी में बेसिक स्टोरी से जाना ही ज्यादा मतलब माइंडफुल रहता है, क्योंकि वहां पे प्रेशर भैया सभी के ऊपर होता है। ये चीज याद रखना, ऐसी कोई स्टोरी मत बनाना जहाँ पे तुम फंबल कर जाओ, ये कॉन्फिडेंस तुम्हारा होना चाहिए कि भाई जो भी स्टोरी तुमने घर में प्रैक्टिस करी है और वो स्टिमुलस जस्टिफाई कर दे रही है तो आंखें बंद करके उसके साथ जाओ, क्योंकि वो फ्लो बहुत मैटर करता है इंडिविजुअल नरेशन का, ठीक है ना? ओके देन, ठीक है भैया, मेरे को ऐड कर लेना यार, मैं सोच रहा हूं इस बार अच्छी प्रैक्टिस करके जाता हूं सर। ठीक है ठीक है, ओके ओके भैया, हां भैया वो जो भैया जो अभी आपने पीपीटी की स्टोरी है उसकी पिक्चर भेज दोगे भैया आप? हां मैं सब ग्रुप में भेज दूंगा, मेरे को भी ऐड कर दीजिएगा ग्रुप में। ठीक है ओके, बाय बाय, ओके थैंक यू भैया, वेलकम।